हेलो गाइस, तो आज मैं और मेरी बहन निकल गए छोटी सी वॉक के लिए सुबह सुबह। लेकिन एक सेकंड, रास्ते में हमारे रिश्तेदार मिल गए थे। फिर मैंने देखा कि भाई साहब मेरी बहन कितनी गरीब है। मैं गरीब हूँ। मॉर्निंग वॉक पे चप्पल पहन के कौन ही आता है। फिर हम लोग पहुंच गए पार्क। पार्क पे पहुंच के मैंने थोड़ी सी डोर लगाई। वो कुत्ता तो हमारे पीछे नहीं छोड़ थे, बार बार पीछे पीछे आ रहे थे मेरी बहन को देख देख के। भैया जब से आई ना तब से ऐसे ही बैठी है, बंदी ने एक दौड़ तक नहीं लगाई। उसके बाद ही मुझे सुंदर सुंदर फूल दिख गए जो कि मैंने तोड़ लिए। फिर मैं आ गई घर पे आके पिया नारियल पानी। बहुत हो गई मॉर्निंग वॉक, अब मैं चली सोने। बाय बाय।